केवल मंदिर जाना सत्संग नहीं है। सत्संग क्या है? वस्त्रों का भी कुसंग है, खान पान का भी कुसंग है। आपका खान पान पवित्र नहीं है तो आप कुसंग में, आपका व्यवहार पवित्र नहीं है तो आप कुसंग में। शास्त्र जिसकी आज्ञा करता है उस वस्तु को जीवन में अगर धारण करते हो तो वही सत्संग है। इसलिए कहा वो सत्संग जीव का उद्धार करेगा जिस सत्संग के लिए लिखा है एक एक अक्षरम पुंसाम महापातक नाशनम, एक अक्षर उद्धार कर देगा।